तो भाई आ जाती है हमारे पास सेक्टर 6 से एक वॉशिंग मशीन की कॉल। पहले भाई एक बार आप वॉशिंग मशीन की आवाज़ सुनो। भाई जो मेरे टेक्नीशियन भाई है वो तो प्रॉब्लम समझ गए होंगे, और जो नहीं समझे भाई वो लोग भाई वीडियो ना पूरा देखे। और भाई वॉशिंग मशीन में आवाज़ बनने के दो ही कारण होते हैं, या तो मोटर ही ख़राब हो जाती है या फिर ड्रम में कुछ फंस जाता है। हमारे केस में भाई ड्रम के नीचे जुराब फंसा हुआ थी, तो भाई दिखाता हूँ आपको, देखो। और ये जुराब भी फट गई थी इससे चल के वॉशिंग मशीन। और भाई ड्राम को लगा के हम वापस से फिर से दोबारा से वॉशिंग मशीन को चला के देखते हैं कि फिर से आवाज़ तो नहीं आ रही कोई। तो भाई देख सकते हो आप, मशीन में आवाज़ नहीं आ रही। तो भाई अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो भाई मिलते हैं आप लोगों से किसी और नई वीडियो में। तब तक के लिए भाई धन्यवाद, मिलते हैं कल।